Hello, assalamu alaikum everyone. Hope everybody is good. Happy Saturday, happy weekend. Hope everybody have rested, staying safe. Because recently in Sindh, the schools reopened and I heard that the cases are increasing again. So I hope everybody is following the SOPs. Everybody is being very cautious and very careful. Okay, so why I am making a video right now, because I wanted to share something that I was researching recently. That if I'll start with the story behind it. That everybody knows that my son, he is on spectrum, and he is 6 years old and he is toilet trained. He is, when he's at home, he's very comfortable with telling me whenever he needs to go to the washroom. But when he's outside and when we are somewhere else, of course he becomes a little reluctant to go somewhere else in the, you know, anywhere else using any other washroom, because you know special children zyadatar thode se ek aadi ho jate hain ek routine ke ek mahol ke, to so they are sometimes not comfortable. So when I'm outside, I have to use Pampers, diapers, pants, whatever everybody is using. So now he's 6, but physically he is more like a 7 and 8 year old, because he's tall like me, he's chubby like me. So he's physically like uski jo clothing hai, I buy around 7 to 8 years, magar he's 6. So I started searching for Pampers jo ke, ya diapers jo ke uske size ko support karte ho, and unfortunately the largest, the double XL, even in Pampers, in any kind of other brand, local, international, the biggest size is also quite small. So then I started to realize that usually aisa hota hai ki with our special children, they are not toilet trained. Unke delayed, because of anything, delayed milestone hai or whatever the issue is, unki toilet training thodi si slow hoti hai, ya phir wo comfortable nahi hote in the outer environment, in the other than home. So what about them? तो मैंने जब रिसर्च करना शुरू किया तो मुझे पता चला कि स्पेशल चिल्ड्रन के लिए कोई ऐसी कंपनी पैम्पर्स या डायपर्स नहीं बनाती दैट कैन सपोर्ट देम. देन समवन टोल्ड मी कि व्हाई डोंट यू शिफ्ट टू एडल्ट पैम्पर्स, एंड नाउ व्हेन आई टुक दैट एडवाइस, आई बॉट एन एडल्ट पैम्पर स्मॉलर इन साइज, बट अगेन दोज आर एडल्ट पैम्पर्स, दे आर डिजाइंड फॉर एन एडल्ट, एंड चिल्ड्रन डायपर्स एंड पैम्पर्स आर डिजाइंड फॉर चिल्ड्रन. सो उसकी जो डिज़ाइनिंग है दैट इज नॉट मच सूटेबल फॉर अ चाइल्ड, बट एनी वेज मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था, तो आई हैड टू गो फॉर दैट. नाउ देन आई स्टार्टेड थिंकिंग अबाउट वॉट अबाउट चिल्ड्रन हु आर यूजिंग एनी काइंड ऑफ अ सपोर्टर, व्हील चेयर या कोई भी टाइप ऑफ सपोर्टर, वॉट अबाउट देम, उनके लिए क्या होता है. वॉट अबाउट गर्ल्स, वॉट अबाउट द मेंस्ट्रुअल पैड्स, वॉट अबाउट, आई एम टॉकिंग अबाउट स्पेशल चिल्ड्रन. And if you know, my panelist Amna Karimi posted a very good article about how to train your special girls regarding your the menstrual cycles. But again, when she was searching also, she couldn't find any brand that makes certain menstrual pads specifically for our special girls. So that was very shocking. Then me and my panelist, everybody, we started searching about it, and then we found out that in other countries there are actually brands dedicated to make certain type of sensory friendly clothing, chahe wo inners ho, clothing ho, they have specifically customized for special children. So I just want to share this ke in our country I haven't found any brand that supports, that designs, that customize clothing, supporters, even you know, materials, kyunki kuch bachchon ke sath tactile issues bahut hote hain, they can't easily are not comfortable with any type of clothing or material. So we don't have any of that. So I really want everyone ke if you know someone जो कि ये अपने होम बेस्ड पे काम ऐसा करते हैं, दे मेक सर्टन काइंड ऑफ कस्टमाइज्ड क्लोथ्स फॉर आर स्पेशल चिल्ड्रन, चाहे वो स्पेक्ट्रम पे हों, चाहे वो टेक्टाइल इश्यूज हों बिकॉज ऑफ एनी काइंड ऑफ फिजिकल लिमिटेशंस, किसी सपोर्टर की वजह से उनको कोई और डिज़ाइन से कपड़े पहनने होते हैं, मदर्स हैव स्ट्रगल कि उनको टेलर को देना पड़ता है एंड थिंग्स लाइक दैट, तो प्लीज़ उनको मुझे कनेक्ट कर दें. And I really want to know, आप नीचे कमेंट में उनके बारे में लिख दें, एंड आई विल मेक दिस पोस्ट, आई विल शेयर द लिंक दैट आई विल
सो आप प्लीज़ मुझे उन लोगों से कनेक्ट करें. आई विल शेयर अ लिंक दैट विल बिकॉज ये प्राइवेट ग्रुप है तो इसकी पोस्ट शेयर नहीं हो सकती, बट विद द डिस्क्रिप्शन आई शेयर द लिंक जिसमें दिस पोस्ट विल बी पब्लिक. प्लीज़ शेयर इट एंड प्लीज़ टैग विद द रेलिवेंट पीपल ताकि हम उन तक पहुँच सकें और वो इस बात को थोड़ा कंसिडर करें कि क्लोदिंग ब्रांड्स हो गई या ब्रांड्स दैट मेक पैम्पर्स एंड डायपर्स फॉर चिल्ड्रन, दे शुड कंसिडर दिस पार्ट कि दे शुड डिज़ाइन क्लोदिंग एंड इनर्स स्पेसिफिकली कस्टमाइज इन अ वे दैट आर स्पेशल चिल्ड्रन आर कम्फर्टेबल एंड उनकी वो नीड्स फुलफिल हो सकें और वो परेशान ना हो. क्योंकि जब मैंने अपने बेटे को वो डबल एक्सएल साइज का भी पैम्पर पहनाया, इट यूज टू बी वेरी टाइट एंड ही वॉजन्ट कम्फर्टेबल. सो आई यूज टू फील वेरी सैड फॉर हिम कि इट्स नॉट कि देर इज दिस सर्टन लिमिटेशन बिकॉज ऑफ विच आई हैव टू मेक हिम वेयर डायपर्स और पैम्पर पैंट्स वट एवर, तो एंड ही इज नॉट कम्फर्टेबल इन इट बिकॉज देर इज नो साइज अवेलेबल विच इज सैड. आई अंडरस्टैंड कि हमें टॉयलेट ट्रेनिंग शुरू से करनी पड़ती है, पहले करनी पड़ती है, बट विद आर स्पेशल चिल्ड्रन इट्स अनदर बॉल गेम, इट्स कम्प्लीटली डिफरेंट. तो हर बच्चे को हमने उसी हिसाब से चलना होता है. तो आई रियली रियली हार्टली रिक्वेस्ट फ्रॉम मी एंड माई टीम कि प्लीज़ आप लोग इस पर काम करें, इस पर हमें हेल्प करें. प्लीज़ हेल्प अस कि हमारी आवाज़ उन तक लोगों तक पहुंच सके जो इस पर काम कर सकते हैं एंड दे कैन हेल्प अस एंड आर स्पेशल चिल्ड्रन. सो प्लीज़ डू कनेक्ट अस विद देम और उनको आप अगर इफ समवन इज़ डूइंग इट फ्रॉम होम, अगेन प्लीज़ डू राइट इन द कमेंट्स. आई वॉन्ट टू शेयर दैट इन्फॉर्मेशन विद एवरीवन बिकॉज एज अ मदर आई नीड दैट. तो आई एम क्वाइट श्योर कि बहुत सारी मदर्स को उसकी ज़रूरत होगी. सो आई होप कि एवरीबडी वुड हेल्प मी विद दैट. सो प्लीज़ डू एंड थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग टू दिस वीडियो एंड दैट्स अबाउट इट. दिस इज़ वॉट आई वॉन्टेड टू शेयर एंड इफ आई फाइंड एनी फर्दर इन्फॉर्मेशन दैट इज़ गोइंग टू बी हेल्पफुल आई विल शेयर इट and post it on the group. Thank you everyone. Allah Hafiz.